ये तो आपको पता ही होगा कि आईफोन अपने फोन में जिस डिस्प्ले का यूज करता है वो सैमसंग की होती है। जैसे एप्पल ने अपनी 15 सीरीज के लिए सैमसंग को OLED डिस्प्ले पैनल का ऑर्डर दिया था और इससे पहले एप्पल की 14 सीरीज के लिए भी सैमसंग ने एप्पल को 8 करोड़ OLED डिस्प्ले प्रोवाइड की थी। अगर ओवरऑल देखा जाए तो एप्पल के सारे फोन में लगभग सैमसंग की ही डिस्प्ले यूज होती है। लेकिन सबसे मजे की बात बताऊं, सबसे पहले आप सैमसंग के इन फोन्स को देखो। सैमसंग गैलेक्सी M33, सैमसंग गैलेक्सी F23, गैलेक्सी M13 और गैलेक्सी A22। ये जितने भी सैमसंग के फोन है, आपको जान के हैरानी होगी कि इन सैमसंग के फोन में जो डिस्प्ले यूज की गई है वो सैमसंग की है ही नहीं, बल्कि सैमसंग के इन फोन्स में दो कंपनियों की डिस्प्ले यूज की गई है। पहली जो कंपनी है वो है BOE जो कि चीन की कंपनी है और दूसरी LG डिस्प्ले जो कि दक्षिण कोरिया की डिस्प्ले सप्लायर कंपनी है। और ये दोनों